DJ Bhola Studio Shikohabad। ये देखेंगे लोकगीत भोला स्टूडियो चेतन परिवार की तरफ से। मैं नीले शास्त्री शुकाबाद से। एक बिटिया अपनी मम्मी से कहती है, मैया अम्मू बा घर में ना जाने, अगर बा घर में भेजना चाहते मम्मी तो एक मेरी बात सुन ले, बा घर में रड़ुआ बहुत है मैया, बड़ी परेशानी अम्मू को घूमट करके सारों दिन निकल जाते हैं। और रड़ुआ तन्यारो करा दे मेरी मैयो बिना खांसी चलवावे। मैया बड़ी दुख की बात है, बिना खांसी पजारो चलो आते भगवान की कसम। रड़ुआ तन्यारो करा दे मेरी मैयो बिना खांसी चलवावे। और सुन ले मम्मी एक बात और है, अरे सही सांझ जब घर में आवे, अरे सही सांझ जब घर में आवे। और सुन ले भगवान की कसम मम्मी, ताजी जलेबी दिखावे मेरी मैयो बिना खांसी चलवावे। रड़ुआ तन्यारो करा दे मेरी मैयो बिना खांसी चलवावे। और सुन ले मैया आधी रात पे जब जी आवे, हाँ मैया जी तो समय ना पहचान तो है मुझे